हेलो गाइस, ये देखो बलजीत ने ये क्या कर दिया है। अब आप लोग बताओ ये ट्रॉली कैसे निकल सकती है यहाँ से। ये 50-50 डी का हाल होता हुआ। ये देखिए गाइस क्या हुआ, ये देखो बलजीत जी हंस रहे हैं। ये जॉन डियर 50-50 डी है। यहाँ इससे रुकने का एक ही रीज़न है कि जो मिट्टी है वो बहुत ही कमज़ोर है। लास्ट में जॉन डियर 5210 का जोर लगाया जा रहा है लिफ्ट से। ये यहाँ तो लिफ्ट काम नहीं करेगी। टूटा कौन है? क्या टूटा है मेरा? नीचे बेल्टिंग हो रही है, ऊपर हो रही है क्या? आगे लगा दे और क्या ये निकल चुका है ट्रैक्टर, ये देखिए। देखिए गाइस, ये मिट्टी और खाद डालने का जुगाड़ है ट्रैक्टर के लिए, लोडर बोलते हैं, ठीक है। और ये इनके कॉन्टेक्ट नंबर है, अगर आप बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। तो हेलो गाइस, और देख सकते हो इस तरह से ये काम करता है, ठीक है।